तो बहन के पीछे बाइक पे बैठना मतलब सीधे ऊपर का टिकट कटाना। अभी मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, अब आप ही देख लो यहाँ पे हमारे साथ क्या हो जाता है। ये एक्सीलेटर दे यहाँ पे, इसके लिए गियर गियर क्लच दबा, गियर कम कर, गियर कम कर। हाँ, हाँ। अबे यार कम करने बोल रहा हूँ तुझे। और ये होने के बाद मैं बहन को बोलता हूँ, भारी मिस्टेक हो गया सर। अब से मैं तेरे पीछे कभी नहीं बैठूंगा। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ डॉग कैनाल में, और यहाँ पे बहुत सारे कुत्ते रहते हैं, और यहाँ पे जैसे ही मैं पूछता हूँ कि हम अंदर आ सकते हैं क्या, तो वो मना कर देते हैं। शिट। तो यहाँ पे बहन फिर से बाइक चालू करने की कोशिश करती है, और जैसी बाइक चालू हो जाती है हम आ जाते हैं मौसी के घर नाश्ता करने। फिर घर पहुँचते हैं तो यहाँ देखते हैं कोई कैरी गिरी है क्या, तो कैरी तो नहीं गिरी रहती, तो मैं मम्मी को बोलता हूँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।